अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खुश होंगे। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए और अल्लाह ताला आपको सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमाए। नाज़रीन, आज हम एक नए टॉपिक के साथ, एक नए नुस्खे के साथ हाज़िर खिदमत हैं। आज का जो टॉपिक है वो है हिचकी, जिसको इंग्लिश के अंदर हिक्कप कहते हैं। जी नाज़रीन, ये क्यों होती है, इसके असबाब क्या हैं, इसकी वजूहात क्या हैं और फिर इसका दुरुस्त इलाज क्या है। नाज़रीन, हिचकी जो है एक तेज़ाबी मसला है। जब जिस्म के अंदर खुश्की, गर्मी बढ़ जाती है, हाजमा ख़राब हो जाता है, निज़ाम हज़म के अंदर जो है वो रुकावट को दूर करने के लिए हिचकी होती है। अगर ये एक दो मर्तबा हो जाए तो इसको इग्नोर कर दिया जाता है, लेकिन बाज़ औक़ात ये मुज़म्मन सूरत बन जाती है, यानी बीमारी की सूरत बन जाती है। फिर किसी मेडिसिन से भी ये जो है कवर नहीं होती। तो उस पर बहुत सारे नाज़रीन परेशान होते हैं। मुझे कॉल्स आती हैं कि इस हवाले से भी हकीम साहब हमें गाइड करें कि हमें क्या करना चाहिए, हम बहुत परेशान हैं। तो मैंने सोचा कि आप तक ये पहुंचा दूं। कोई इतने बड़े नुस्खे नहीं हैं, बहुत मामूली से नुस्खे हैं। घर के अंदर अक्सर तौर पर ये चीज़ें मौजूद होती है, नहीं भी मौजूद होती है तो भी पंसार से आराम से वो मिल जाती हैं। ऐसी कोई मुश्किल बात नहीं है और बनाना भी बहुत ही सिंपल आसान सा तरीका है, वो मैं आज आपके साथ बयान करूँगा। तो ये जो इसके वजूहात होती हैं, असबाब होता है, तो खुश्की इसका सबसे बड़ा सबब है। तेज़ाबियत, सौदा, खुश्की। तो ये वो चीज़ें जो तेज़ाबियत ज़्यादा पैदा करती हैं, एसिडिटी ज़्यादा पैदा करती हैं, खुश्की ज़्यादा पैदा करती हैं, तो ये वही चीज़ें इसका सबब हैं। मसलन सिगरेट नोशी है, शराब पीना है, कोई भी नशा करना है, तो वो इस बीमारी का सबब है। फिर बाज़ार की फास्ट फूड चीज़ें इस्तेमाल करना, वो भी इसका सबब है। फिर फ्राई चीज़ें, अक्सर लोग जो है वो शौकीन होते हैं कढ़ाई खाने के, फ्राई खाने की, तो वो जिस्म के अंदर खुश्की पैदा होती है उससे, फिर उस वजह से फिर निज़ाम हज़म के अंदर रुकावट बन जाती है। तो खुश्की दरअसल इसका सबब है। फिर ऐसे लोग जो जिनसी अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, तो उनका भी मिजाज खुश्क गर्म होता है, जिस्म के अंदर खुश्की गर्मी पैदा करके ब्लड को इसको प्रेशर देते हैं, तो वो चीज़ें भी इसका सबब है। तो नाज़रीन, ये सबब दरअसल खुश्की की वजह से होता है, तेज़ाबियत की वजह से है। तो इसका उसूल इलाज ये है कि आप उनके जिस्म के अंदर, उनके मैदे के अंदर जो है वो तरी पैदा कर दें। अब मेरे जो कानून मुफरद आज़ा के हकीम भाई हैं, वो अच्छी तरह से जानते हैं कि तरी पैदा करने के लिए क्या क्या चीज़ें देनी चाहिए। उसमें सबसे बेहतरीन नुस्खा जो है वो हाज़म 5 का नुस्खा है। बहुत लाजवाब नुस्खा है, वो आप इस्तेमाल करें। अगर कोई कानून मुफरद आज़ा का हकीम नहीं है तो उनके लिए भी मैं जो है वो नुस्खे बताता हूँ, या कोई आम बंदा जो हकीम नहीं है लेकिन फिर भी उनके लिए मसला है, घर के अंदर बन जाता है, तो हर घर के लिए ये बहुत लाजमी चीज़ है। बाज़ औक़ात बच्चों के अंदर भी हो जाती है, बड़ों के अंदर भी हो जाती है। तो इसमें एक तो आप नमक और काली मिर्च, इसको पीस के 2 हिस्से काली मिर्च होनी चाहिए, 1 हिस्सा जो है इसका नमक का होना चाहिए। तो इसकी जो है ना वो तकरीबन 1/4 चम्मच आप पानी से मरीज़ को पिला दें, सुबह दोपहर शाम 3 टाइम पे पिला दें। अल्लाह के फजल करम से उसकी हिचकी बिल्कुल बंद हो जाएगी एक ही दिन के अंदर। फिर देसी घी का इस्तेमाल करना भी ये हिचकी ख़त्म कर देता है। उसके अंदर आप थोड़ा सा घी ले लें, यानी 1 चम्मच आप उसको देसी घी उसको ऐसे ही पिला दें, उससे भी इंशाल्लाह हिचकी फौरी तौर पे बंद हो जाएगी।
फिर उसको खाली सादा अगर गर्म पानी भी पिलाएंगे तो उससे भी इंशाल्लाह हिचकी उसकी बंद हो जाएगी। फिर एक बहुत अच्छे हमारे पास नुस्खे होते हैं, हम बनाते हैं अपने तौर पर, और बाज़ार से भी मिल जाते हैं, लेकिन बाज़ार वाले करशी हमदर्द की वो रिज़ल्ट नहीं देते जो हम अपना देसी बनाते हैं अपने हाथों से। तो बहरहाल जो नाज़रीन नहीं बना सकते तो वो बाज़ार से ले सकते हैं। उसमें एक जवार शाही होता है, वो भी इसका नुस्खा है, बेहतरीन है तरी पैदा करने के लिए, तो वो आप इस्तेमाल करवाएंगे तो उससे भी इंशाल्लाह हिचकी बंद हो जाएगी। दूसरा जवारिश कमूनी है, वो भी बाज़ार से आपको मिल सकती है, वो भी आप इस्तेमाल करवाएंगे। आधी चम्मच इन दोनों में से आप सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कर, अगर ज़्यादा तकलीफ हो तो एक चम्मच भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। फिर उसके बाद एक कावा है, वो बनाएं और उसको इस्तेमाल करें, अल्लाह के फजल उससे भी हिचकी बंद हो जाएगी। तो उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश रखूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे इस चैनल का हिस्सा बनिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन यानी घंटी के निशान को प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप मेरी वीडियो से रोज़ाना मुस्तफ़ीद हो सके। इसी तरह लाइक प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा। तो अगर वीडियो पसंद आती है तो उसको आगे शेयर भी अपने दोस्तों के साथ करें ताकि किसी का भला हो जाए। आपका अगर मसला ये नहीं है तो किसी और का भी मसला हो सकता है, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएंगे, इसको आगे शेयर करेंगे तो आपके लिए भी ये सदका जारिया का बायस बनेगा। तो नाज़रीन इसमें जो ना 3 चीज़ें आपने लेनी है। एक तो इलायची छोटी लेनी है आपने 3 अदर, दूसरा गुल सुर्ख आपने लेने हैं, अगर ईरानी मिलते हैं तो बहुत अच्छी बात है, वो आप ले लें, वो आप 5 ग्राम ले लें। 3 अदद इलायची छोटी ले लें, 5 ग्राम आप गुल सुर्ख ले लें ईरानी, और 3 ग्राम आप इसमें पुदीना खुश्क मिला लें। तो इसको आपने तकरीबन 1.5 कप पानी में जो है ना इसको आप अच्छी तरह से उबाल लें। इसके अंदर चाहे तो थोड़ा सा गुड़ मीठे के लिए मिला लें और इसको मीठा करके फिर आपको इसको पुन छान के 1 कप आप इसको सुबह दें, 1 कप आप दोपहर को दें, 1 कप आप रात को दें। ये जो मैंने आपको बताई है मिकदार एक वक्त की है। आप उससे पंसार से चाहें तो इसकी कुछ पुड़ियाँ बनवा लें, 3 दिन की आप पुड़ियाँ बनवा लें। तो इलायची छोटी 3 अदद, गुल सुर्ख ईरानी 5 ग्राम और पुदीना 3 ग्राम, इसकी आप तकरीबन 9 पुड़ियाँ बनवा लें 3 दिन के लिए। मसला तो इंशाल्लाह पहले दिन ही हल हो जाएगा, लेकिन आप एहतियात के तौर पे 3 दिन की बना लें और इसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई नुकसान नहीं। आप इसको बार बार पिलाएंगे तो बहुत सारे दूसरे भी मसले हल हो जाए। मसलन पेशाब अगर उनको मरीज को कम आ रहा है तो वो भी इंशाल्लाह इससे दूर हो जाएगा। अगर उसको नींद कम आ रही है तो वो भी इससे इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। और इसका दिमाग के अंदर उसके अंदर जो है ना कमजोरी है तो वो भी इससे दूर हो जाएगी। बहुत सारे मसाले, पेट के अंदर पानी है तो उससे भी इंशाल्लाह फर्क पड़ जाएगा। तो नाज़रीन इसी के साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगा, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।